मैं शहद हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो क्रिस्टलाइज हो जाऊंगा, बिल्कुल न रखें। मैं बैंगन हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो नरम पड़ जाऊंगा, नहीं रखना चाहिए। मैं मक्का हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो सूख जाऊंगा, बिल्कुल न रखें। मैं चॉकलेट हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो फैट खराब हो जाएगा, न रखें। मैं एवोकाडो हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो बहुत नरम हो जाऊंगा, न रखें। मैं केला हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो काला पड़ जाऊंगा, बिल्कुल न रखें। मैं आलू हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो शुगर लेवल बढ़ जाएगा, न रखें। मैं खीरा हूँ, मुझे फ्रिज में रखोगे तो सिकुड़ जाऊंगा, न रखें। तो क्या लास्ट रखे? ठीक है भाई, बेच दिया फ्रिज। मैं चला जाता हूँ फ्रिज में। मैं फ्रिज हूँ, मुझे आप अपने घर पर ही ना रखे। तो क्या हगे फ्रिज में?